हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। और आज मैं बना रही हूँ अपनी काव्या बेटी के लिए चुकंदर की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे चुकंदर को छीला, काटा और मैंने यहाँ पे कर दी गैस चालू। इसमें डाला मैंने कुकर में पानी डालने के बाद फिर यहाँ पे मैंने जो चुकंदर काटे थे वो इसमें डाल दिए। फिर मैंने इसका लगाया ढक्कन और फिर इसको बॉईल होने दिया। ये बॉईल हो गए थे। फिर यहाँ पे मैंने इसको ठंडा होने दिया। ठंडा होने के बाद मैंने मिक्सी जार में इसको डाला, थोड़ा सा ग्राइंड करा। ग्राइंड होने के बाद थोड़ा गाढ़ा था तो मैंने इसमें ये जो पानी बचा था वही पानी मैंने इसमें थोड़ा सा डाला और इसको दोबारा से ढक्कन लगा दिया। और यहाँ पर कर दी थी फिर मैंने मिक्सी चालू। ये ग्राइंड होने के बाद अब देखो ये एकदम अच्छे से बन गया। फिर मैंने इसको निकाला एक कटोरी में और फिर उसके बाद मैंने अपने बाबू को खिलाने लगी। मेरी बाबू के ड्रामे देखो कैसे नौटंकी कर रही है खाते खाते। इसने मेरी चम्मच पकड़ ली थी अपने हाथों से। तो उसके बाद मैंने ज़बरदस्ती यहाँ पर बाबू को ये खिलाया। इसका मुँह देखो कैसे खा रही है। और पहले मैंने इसको थोड़ा सा खिला चुकी थी ये। तो गाइज हम इसी के साथ करते हैं अपने व्लॉग का एंड। आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाय बाय गाइज। ऐसे ही मेरी शॉर्ट वीडियो मेरी और मेरी बेटी के आपको देखने के लिए मिलती है।